बिलाड़ा क्षेत्र में अल सुबह हुई अच्छी बारिश के बाद आप देख रहे हैं किस तरह से मुख्य मार्गों से पानी निकल रहा है। बारिश मूसलाधार बारिश करीब 1 घंटे तक चली और इसका बहाव भी तेज़ होने से नाडी तालाबों में पानी की आवक चल रही है। इस बारिश से खेत भी लबालब भर गए हैं। आप पूरा वीडियो ज़रूर देखें।